बेचारा पता नहीं किमें ते चढ़ गया उत्थे तक स्टेप देखने लगी। Hey, when you go out, try to go out straight, like in an angle. Don't go straight, because then it's just going to go that way. Yep. तो बचा इस गल का यह रह गया कि तुमने मेरी बॉडी टच नहीं कर रही। होपफुली स्ट्रैप पा के खिंच के बन जाएगा तो वधिया। लेट्स गो, लेट्स गो।